आज मैं पास हूँ। आजकल मतलब कुछ भी हो रहा है। सिंक ब्लॉक, थैंक यू। प्रॉब्लम सॉल्व हुई, दूसरी आ गई। अब यहाँ से पानी लीक कर रहा है। अब कुछ भी हो रहा है हमारी लैब। आलू मूली गाजर के पराठे खा के ये है। देख रही हो रील? हाँ। चल मैं बना, मैंने पता कितना कितने मिल रहे हो तुम लोग? ये तुम कंटिन्यू करो, मैं थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लूँ। अब जी तरफ कर दिया, बोलो। माई थर्ड डे ऑफ दिस कॉलम। स्टे ट्यून टू नो कि ये कॉलम कंप्लीट हुआ है नहीं। मैं इसका काम कर रही हूँ, वो उसकी बुक रीड कर रही है, लेकिन ये कुछ नहीं कर रही है। देखा तो कुछ नहीं बोली, मैं विधि खेल पा रही हूँ।